नमस्ते आपका स्नेहा रंगोलिया रेसिपी चैनल में स्वागत है आज हम नमकीन रेसिपी बनाने जा रहे हैं इसके लिए मैंने आलू लिए हैं उबाले हुए आलू हुए है चार बड़े वाले इसके हम नमकीन रेसिपी बनाने जा रहे हैं ये पहले हम कद्दूकस कर लेंगे हमने आलू को कद्दू का लिया है उबाले हुए अभी इसमें हम चावल का आटा डालेंगे एक कटोरी अब इसमें हम बेसन डालेंगे एक कटोरी अभी इसमें हम नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार अब इसमें हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे डेढ़ चम्मच और जीरा पाउडर डालेंगे आधा चम्मच अभी हम मिक्स कर लेंगे ये देखिए हमने सभी को भी मिक्स कर लिया है अच्छे से इसको गून लिया है अब इसमें थोड़ा सा हम तेल डालेंगे अभी हम तेल डालकर और उसे थोड़ा मिक्स कर लेंगे अच्छे से अच्छे से अभी मिक्स हो गया है अभी हम चकली मोल लेंगे इसमें मैंने जो सेव का रहता है वो इसमें डाला है अभी इसको हम अंदर से थोड़ा सा तेल लगा देंगे ंदा हुआ आटा और इसमें हम डाल देंगे इसको अभी हम पैक कर लेंगे लगा देंगे ढक्कन इसका चकली मोल का ये देखो हमने भर लिया है अभी हमने शेव बनाने के लिए तेल गरम करने के लिए रखा है देखेंगे तेल गरम हुआ क्या नहीं तो तेल अच्छे से गरम होना बाद में आप कम कर सकते हो देखो तेल गरम अच्छे से हो गया है मैंने गैस को कम कर लिया है अभी अभी हम हम करने के लिए डालेंगे इसमें इसको अभी हम पलटा देंगे देखिए अभी तैयार हो गए अपना सेव तल कर इसको हम निकाल देंगे और से डालेंगे अभी गैस मैंने कम ही रखा है अभी हम और से डालेंगे अभी मैंने गैस मीडियम कर दिया है हमने जो चावल का आटा डाला है उससे क्रिस्पी बना आता है क्रिस्पी हो जाते हैं अपने से अब इसको हम पलटा देंगे ऐसे थोड़ा सा पलटाने के बाद हम इसको निकाल देंगे ये देखिए इतने अच्छे से अपनी शेव तैयार हो गई है नमकीन ऐसी रेसिपी तैयार हो गई है ऐसे सभी को अभी हम बना देंगे सेव को अपने ये देखिए अपने नमकीन वाले सेव तैयार हो गए हैं चावल के आटे के और आलू के और बेसन के ये देखिए अच्छे से क्रिस्पी भी हो गए हैं ये बहुत अच्छे लगते हैं आप जरूर ट्राई कीजिए और मेरी ये रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी तो कमेंट करके ज़रूर बताइए वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिए चैनल पर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए मेरे ऐसी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद